रवि जी, आपके लिए लव शायरी लाई हूँ, जरा मेरी शायरी को ध्यान से सुनिएगा ना। रवि जी, दिल उदास हो तो बात कर लेना, दिल उदास हो तो बात कर लेना, दिल चाहे तो मुलाकात कर लेना, कि दिल चाहे तो मुलाकात कर लेना। रवि, हम रहते हैं आपके दिल में, कि हम रहते हैं आपके दिल में, वक्त मिले तो तलाश कर लेना। रवि जी, वक्त मिले तो तलाश कर लेना। आई लव यू रवि, बहुत प्यार करते हैं तुमसे। मेरी शायरी कैसी लगी आपको कमेंट में बताइएगा। रवि जी, आई लव यू।